أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة علماء کرام ذمہ داران مسجد بزرگان دین اور میرے بھائیوں اگر کوئی انسان اپنے آپ میں غور کرے اپنے وجود پر بناوٹ پر صلاحیتوں پر ظاہر و باطن پر کائنات پر غور کرے اس کائنات میں موجود کسی ایک چیز پر اور ایک ایک چیز پر وہ نباتات ہوں جمادات ہوں حیوانات ہوں کیڑے مکوڑے ہوں دریا سمندر پہاڑ پیڑ پودے اور بہت ساری مخلوقات و موجودات کسی بھی چیز پر غور کرے ان کی اہمیت افادیت بناوٹ ان کے اندر جو حکمتیں ہیں فوائد ہیں تو اس کی زبان سے غور و فکر کے بعد جو پہلا جملہ نکلے گا وہ وہی جملہ ہے جس سے اللہ رب العالمین کے کلام پاک کا آغاز ہوتا ہے الحمدللہ رب العالمین تمام تعریف اللہ کے لیے ہے کون اللہ جو رب العالمین ہے یا یوں کہیے کہ سوال کیے کہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے تو کیوں ہے اس لیے کہ وہ رب العالمین ہے اس لیے کہ وہ الرحمن الرحیم ہے اس کی ربوبیت پوری کائنات کو نہ صرف وجود دے رہی ہے بلکہ پال رہی ہے سنبھال رہی ہے ہمیں اور آپ کو صرف وجود نہیں دیا سنبھال رہی ہے یہ اس کی ربوبیت ہے کہ ہم زندہ ہیں وجود پائے اس کی ربوبیت کا حصہ ہے کہ ہم روزی پا رہے ہیں دنیا کو ہمارے ضروریات کا دسترخوان کس نے بنایا الم نجعل الارض کفاتا احیاء و امواتا کیا ہم نے زمین کو کافی نہیں بنایا کہ لوگ زندہ ہوں یا مردہ ہوں زمین کافی ہے زندہ ہے تو زندگی کے سارے اسباب لوازمات ضروریات دسترخوان کی طرح بچھی ہوئی ہے اس زمین پر رب العالمین نے یہ یوں ہی خود بخود نہیں ہو گیا ایسا فیل ہو ہی نہیں دنیا میں کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام ایسا نہیں ہے جس کا کرنے والا کوئی نہ ہو فیل ہے تو فائل ضرور ہوگا آسمان ہے زمین ہے پیڑ پودے ہیں یہ دن و رات کی گردش ہے موسموں کی تبدیلی ہے اناج پیڑ پودے اگتے ہیں صاف ہوتے ہیں اور جو بھی واقعات ہو رہے ہیں یہ بغیر فائل کے کیسے ہو سکتے ہیں ہماری ایک ٹوپی کوئی کہے کہ یہ خود سے بن گئی ہیں اپنے آپ تیار ہو گئی ہیں آٹومیٹک کہہ لیجیے بغیر بنانے تو ایک آدمی چھوٹی موٹی عقل والا بھی اسے تسلیم نہیں کرے گا تو اس سے بڑا بے وقوف نادان احمق و جاہل کون ہوگا جو یہ مانتا ہے کہ اتنی بڑی کائنات آسمان زمین پیڑ پودے جس میں ہر جگہ حکمت ہے علم ہے قدرت کا مظہر ہے اور نہ جانے کیا کیا اس میں بنانے والے کی شان جھلکتی ہے یہ خود بخود ہوگا اگر کوئی کہتا ہے تو اس سے بڑھ کر کوئی بے وقوف نہیں ہوگا میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ربوبیت نے ہم کو کھلایا پلایا کھلا پلا رہی ہے یہ ہمارے جسم اور شریر کی ضرورت ہے جس رب نے ہمیں کھانے کے لیے اناج غذا پھل دوائیں اور بہت سی چیزیں دی لباس دیا رہائش کے لیے جگہوں اور مکانات کا انتظام کیا دنیا میں بہت سارے زندگی کے سامان رشتہ و پیوند لذت کے سامان عطا فرمائے سوچنے والی بات ہے کہ کیا اس نے ہماری روحانی ضرورت کا خیال نہیں کیا انسان کا وجود جسم اور روح دونوں کا مجموعہ ہے تو جسم کی ساری ضروریات ہمیں مادی طور سے نظر آتی ہے اس مادی وجود کے لیے ہمارے اندر روح ہے یہ سائنسدانوں کو بھی آج کے جو ہے انکار کی گنجائش نہیں ہے جو جسم سے نکل جائے تو ہمارا یہ دھڑ بغیر علم و معرفت کے رہ جائے جو بول نہیں سکے گا سن نہیں سکے گا کسی بات کا بھی آپ سن رہے ہیں میں کہہ رہا ہوں ہاں مر جائے آدمی یہ پورا کا پورا دھڑا اور جسم موجود رہے گا لیکن کچھ کہہ نہیں پائے گا معلوم یہ ہوا کہ اس جسم کے ساتھ کوئی ایسی چیز لگی ہوئی ہے کہ وہ موجود ہے تو آدمی زندہ ہے
सुनता है, देखता है, बोलता है, काम धाम करता है, वह है रूह। तो उस रूह की कुछ जरूरत है या नहीं? मानवीय चीजें सुकून, डर, खौफ, इत्मीनान, लज्जत व आराम, राहत व आसाइश की ख्वाहिश, ये किसे होती है? सिर्फ जिस्म को? नहीं, इंसान की रूहानी और मानवीय जरूरत भी है। तो रब ने जिस्म की जरूरियात को फरावां किया, आम किया, फराहम किया, तो उस रब ने इससे बढ़कर रूह की जरूरत को, जिससे रूह सआदत पाए, कामयाबी हासिल करे, दुनिया और इस दुनिया के बाद की जिंदगी में सुरखरू हो, अपने मकासिद को पा सके। अभी शेख ने बताया कि सबसे ज्यादा तेज रफ्तारी से दौड़ने भागने वाली चीज क्या है? साबिकू इला मगफिरा, सारिकू इला मगफिरत मिन रब्बिकुम, और अल्लाह के दीदार की तरफ, फिरू इलाल्लाह, भागना है, दौड़ना है। तो अब कैसे दौड़े, कौन बताएगा? ये इंसान की जरूरत है। और आखिरत की दलीलों में हमारे अहले इल्म ने कुरान और सुन्नत की रोशनी में एक बड़ी प्यारी दलील ये दी है, नफ्सियाती फितरी, कि हर इंसान के दिल में ख्वाहिश के तौर पर यह बात होती है कि वो चाहता है कि मैं ऐसी जिंदगी पाऊं जिसमें कोई दुख ना हो, परेशानी ना हो, तकलीफ ना हो, सुख ही सुख हो, रावी चैन ही चैन लिखे, और उकताहट और बोरियत भी ना हो, लज्जतें हो। ऐसी जिंदगी की ख्वाहिश जब इंसान के अंदर मौजूद है, तो अहले इल्म ने कहा कि जिस जात ने, पैदा करने वाले ने यह ख्वाहिश हमको दी है, इस ख्वाहिश की तकमील का मकाम भी उसने तैयार कर रखा है। और वो क्या है जी? जन्नत, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जन्नत। दुनिया में इंसान को दो वादी सोना मिल जाए तो तीसरे की तमन्ना करेगा, फरमाने रसूल है। जन्नत ऐसा है, जन्नत ऐसी है रब की, कि दाखिल हो जाएगा और अल्लाह पूछेगा कि और कुछ चाहिए, तो कहेगा कि हमने जो चाहा था, जो तमन्नाएं और आरजुएं थी, उससे बढ़कर मिला है, अब कोई ख्वाहिश तमन्ना नहीं रह गई। जन्नत वो जगह है जहां तमन्नाएं दम तोड़ दें। सोचिए थोड़ी देर के लिए कि दुनिया में सब कुछ नहीं मिल सकता, लेकिन मिल भी गया तो पेट नहीं भरता। ला यमलाउ बतना इब्ने आदम इल्ला तुराब, इब्ने आदम का पेट सिर्फ मिट्टी भरेगी। तो जन्नत वो जगह है जहां इंसान अपनी ख्वाहिशात, अपनी इस फितरी ख्वाहिश की तकमील कर सकता है। लेकिन ये जन्नत सस्ती नहीं है। अला इन सिलातल्लाह गालिया, अला इन सिलातल्लाह गालिया, अला इन सिलातल्लाह अल जन्ना, अल्लाह का सामान महंगा है और वो सामान जन्नत है। इस जन्नत तक पहुंचने का, अल्लाह की तरफ दौड़ने का, लपकने का रास्ता हमें कहां से मालूम होगा? मैंने तमहीदन ये समझाने की, आपकी जहन की तकरीब की कोशिश की कि हम गौर करें कि जिस्मानी जरूरत का जिसने इंतजाम किया, उसको पूरा करने के लिए दुनिया की हर कौम दौड़ धूप कर रही है, रोजी रोटी, मईशत, इकतसाद के मुख्तलिफ रास्तों को इख्तियार किया है। सही गलत, हलाल हराम अभी हम बहस में नहीं ला रहे, लेकिन सही गलत इसमें है, ये रूहानी पहलू है। खाने के लिए हर कोई दौड़ धूप कर रहा है, लेकिन कौन सी चीज खाना चाहिए, किस तरह कमाना चाहिए, कहां खर्च करना चाहिए, कहां नहीं, ये उसी मादी चीज का रूहानी पहलू है, ये कौन बताएगा? रब ने जब इंतजाम किया खाने का, तो कैसे खाया जाए इसे बताने का भी इंतजाम किया। रब ने जब जिंदगी दी जीने के लिए, तो कैसे जिया जाए ये बताने के लिए भी उसूल जाब्ते फराहम किए कि नहीं किए। हाँ, सूरज चांद सितारों के लिए महवरों मदार बनाया, उसूल जाब्ते और नज्म जब्त बनाया, हमारी जिंदगियों के लिए नहीं बनाएगा? यकीनन बनाएगा। ये उसकी रुबूबियत की शान है, रुबूबियत के तकमील का हिस्सा है कि अगर वो रूहानी जरूरत का इंतजाम नहीं करता तो उसकी रुबूबियत नाकिस कहलाती हमारे हक में। लेकिन ऐसा नहीं है, वो कामिल है, उसने कोई कमी नहीं छोड़ी हमारे जरूरियात और इंतजामात के तौर पर। चुनांचे इस जरूरत को, रूहानी जरूरत की तकमील के लिए हिदायत का सामान फराहम किया, जरिया दिया, और इंसानी जिस्मानी मादी जरूरियात से बढ़कर दिया, बड़ी कुव्वत से दिया, और उसी को मानने ना मानने को इस दुनिया में इम्तिहान की बुनियाद करार दिया, जिसका बुनियादी सवाल तौहीद और शिर्क है कि अगर आप तौहीद को इख्तियार करेंगे तो कामयाब, कामरान और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दुनिया के बनाने के मकसद के पूरा उतरने वाले हैं, और इससे हट गए तो मकसद तखलीक कायनात और मकसद तखलीक इंसान व जिन, इससे आप हट गए।
और सजा के मुस्तहिक बने। लेकिन ये बताएगा कौन? रब ही बताएगा। चुनांचे रब ने इंतजाम किया, वक्त महदूद है, इसलिए बगैर तफसील के असल मुद्दा के इंसान के लिए अंबिया का, अंबिया के जरिए से हिदायत का ऐलान किया, इंतजाम फरमाया। इस नबुवत और शरीयत की कड़ी की सिलसिले की आखिरी कड़ी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके जरिए से आने वाली शरीयत है। लेकिन मैं और आप सवाल करें, एक गैर मुस्लिम के सामने ये बात जब पेश करें, तो क्यों मानेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब के नुमाइंदा हैं? हमारे सामने हम देख रहे हैं दुनिया में, ये एक बुनियादी सवाल है मजाहिब का, फिरकों का, देख रहे हैं कि दुनिया की मुख्तलिफ कौमों ने अपने लिए मुख्तलिफ कायदीन को, पेशवाओं को, ऐसी शख्सियात को मुतय्यन कर रखा है जिसके पीछे चलने को वो अपने लिए बाइस निजात समझते हैं, दुनिया और दुनिया के बाद की जिंदगी की कामयाबी का रास्ता समझते हैं। हाँ, कि फला बुजुर्ग हैं, फला शख्सियत है। ये दूसरे मजाहिब में, मुसलमानों में भी आइए तो हम देखते हैं कि एक आदमी मुसलमान है लेकिन उस इस्लाम में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ने के बावजूद किसी के यहां उसकी मरकजी शख्सियत कुछ और भी है। नाम लेने की जरूरत नहीं, अलग अलग फिरके, अलग अलग ग्रोह कुछ मुख्तलिफ शख्सियात की तरफ निस्बत रखती हैं और उनका अपने आप को पैरोकार बताती हैं, और ये खुशफहमी और ये गोया तसल्ली के सामान बयान करती है कि इनकी बात मानकर हम इस्लाम को, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल को ही मान रहे हैं। तो मैं ये दो तीन बातों और इशारों से ये कहना चाह रहा हूं कि चंद सवालात हमारे सामने खड़े होते हैं कि हम कैसे मान लें दुनिया का एक उमूमी सवाल, हाँ, दुनिया एक गैर मुस्लिम हो, मुलहिद हो, कोई भी हो, सबके सामने कैसे मान ले कि जिसने कायनात को बनाया है, हमारा पालनहार और परवरदिगार है, उसका असली नुमाइंदा कौन है और उसके असली नुमाइंदे जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कोई क्यों माने? उसके दिए हुए दीन के रावी कौन है? नज़ल बिहि रूहुल अमीन, अल्लाह ने शरीयत के रावियों रावी को बयान किया कि अल्लाह के पास से आ रही है। तो पहला रावी कौन है? जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम। अल अमीन कहा, मुताइन कहा, मता मुताइन सम्मा अमीन, जीकुआ कहा कि वो कुवत वाले हैं, मुता हैं, उनको कोई दबा नहीं सकता, उनकी लाई हुई बात को बदल नहीं सकता, वो अमीन हैं, कोई खयानत नहीं कर सकते। ये अल्लाह की तरफ से कुरान और शरीयत इस्लामिया के रावी की तादील है, सनद की तालीम दी गई कि आप जिससे हक ले रहे हो, बातिल ले रहे हो, क्या ले रहे हो, पहले देखो काबिल एतमाद और अमानतदार है या नहीं है। जिब्रील सलाम लाए, किसके पास लाए जिब्रील? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, उनकी क्या तादील की कुरान ने जगह जगह उठाई है, वमा बिसाहेबकुम मिन जिन्ना। हाँ, आपको कोई जुनून नहीं है, आप मजमून इन क्या है वो नून वल कलम मायसरून मा अंता बिनिअमति रब्बिका बेमजनून व इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। ऐसे और भी बातें देखें कि अल्लाह ने इंसानों के सामने शरीयत दीन की तालीम जो पेश कर रहे हैं उनके बारे में कहा कि मा यंतिकु अनिल हवा, ये अपनी चाहत और ख्वाहिश से आपके सामने बातें नहीं पेश करते, इन हुआ इल्ला वहयुन युहा, ये तो बस वही है जिसकी जो उनकी तरफ की जा रही है उसको तुम तक पहुंचा रहे हैं। बिला कमो कास्त वलौ तकव्वला अलैना बादल अकावील, दूसरी जगह कहा कि अगर ये बाज अकवाल हम पर गढ़ ले में अखज़ना मिन्हु बिलयमीन, तो हम दाहिने हाथ से या दाहिनी जानिब से उन्हें पकड़ लेंगे, थुम्मा लक़तअना मिन्हुल वतीन, और उनकी रगे जां को काट देंगे, फमा मिनकुम मिन अहदिन अनहु हाजिज़ीन, तुम में से कोई उनको बचा नहीं पाएगा। शरीयत और अल्लाह के पास से आए हुए दीन की गारंटी कितनी जबरदस्त मिल रही है कि झूठे रसूल, झूठे दावेदारों की बात तो छोड़िए, सच्चा रसूल जिनको हमने रसूल बनाया है अगर वो भी कुछ बातें ऐसी पेश कर दे जो हमने नहीं की और गढ़ के कहे कि ये अल्लाह ने कहा, हिल जाना चाहिए, रोंगटे खड़े हो जाना चाहिए जो कुरान और हदीस अल्लाह और रसूल का नाम लेके ऐसी रिवायतें और ऐसी बातें बयान करते हैं जो अल्लाह और रसूल से साबित नहीं है। ये अल्लाह कह रहा है कि अल्लाह की तरफ मंसूब करके अगर सच्चा रसूल कुछ बात गढ़ ले तो रगे पकड़ लेंगे, रगे जहां काट देंगे और कोई बचाने वाला नहीं होगा अल्लाह के मुकाबले में मोहम्मद रसूलुल्लाह।
अल्लाह ने ये तादील की। क्यों माने, क्यों रसूल माने? और फिर बहुत सारे लोग कुछ कुछ इस तरह की दलीलें देते हैं कि हम तो फला बुजुर्ग के पीछे चलते हैं, फला की तकलीद करते हैं, फला सिलसिले पर बयात कर रखी है, और इस सिलसिले के जो मशायख हैं, बुजुर्गान हैं, यहां ये बात याद रखिए कि ये एक बुनियाद की बात कि हमारा मरजाए इत्तेबा ईमान मोहब्बत कौन होगा, शरीयत का मसदर की हैसियत, शरीयत के मसदर की हैसियत से दुनिया में किस शख्सियत की तरफ रुजू किया जाएगा, मैं ये बता रहा हूं। अब इसका यह मतलब नहीं है कि अगर हम उसको साबित कर रहे हैं तो बकिया लोगों की बेइज्जती कर रहे हैं, हरगिज़ नहीं। हाँ, हम और आप अभी जानेंगे कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूल सल्लम के फरमान और दीगर तालीमात से यह बिल्कुल साफ है कि पिछली शरीयतें जो सच्चे रसूलों की थी, आपके आने, आपकी शरीयत के आने के बाद मनसूख हो गई। और हम सब, हर मुसलमान, हर मसलक का गालिबन, मैं इसमें कोई इख्तलाफ नहीं समझता, ये जानता है कि अगर कोई शख्स अल्लाह के रसूल सल्लम की कोई तालीम आ जाए और उसे छोड़कर हजरत मूसा, हजरत ईसा, हजरत दाऊद, हजरत फला जो अंबियाए बरहक में से हैं अलैहिमुस्सलाम, उनमें से किसी की बात और हवाले पर की बुनियाद पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबित शुदा तालीम या कुरानी तालीम को रद्द कर देवे तो गुमराह कहलाएगा, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं है। अब जब हम ये कह रहे हैं कि रसूल की तालीम के आने के बाद आपकी बात को काट करने के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बात भी नहीं चलेगी, जो सच्चे रसूल जलील कदर पैगंबर है, तो क्या हजरत मूसा की बेइज्जती हुई? सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने उमर फारूक की मुखालफत की जब उन्होंने कहा कि ये जक़ात ना देने वाले कलमा गो हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, और अल्लाह के रसूल ने कहा कि जो शख्स गवाही दे शहादतैन की, नमाज कायम करे, जक़ात दे, उसने अपनी जान माल को मुझसे बचा लिया। सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि अल्लाह की कसम वो अल्लाह के रसूल सल्लम को जो एक रस्सी या बकरी का बच्चा देते थे, अगर वो नहीं देंगे तो मैं खिताल करूंगा। जो नमाज में और जक़ात में तफरीक करेगा, या इशारा था कि अल्लाह के रसूल ने जो फरमाया है ऐसा करने वाले उस फरमान के खिलाफ जा रहे हैं, रसूल की बात के खिलाफ, तालीम के खिलाफ जा रहे हैं। उमर फारूक, जिनको अल्लाह के रसूल ने कहा मेरी उम्मत में इल्हाम वाली शख्सियत है, ख्वाब में नहीं, या हमने जो ऐसे ही बाज़ लोगों को बुजुर्ग बना लिया, नहीं, ज़बान रिसालत अलैहि साहिब सलातो सलाम से उमर फारूक के वो मकामात गौर कीजिए कितने आला हैं। वक्त नहीं है इसलिए मैं बहुत शॉर्ट इख्तिसार के साथ कह रहा हूं कि उमर फारूक जिनको इल्हाम वाला कहा, उनकी ताईद में कुरान की मुतअद्दद आयात नाजिल हुई उनकी राय की ताईद में। यहां वो कहते हैं कि अबू बकर सिद्दीक अपने मौकिफ पर कायम रहे, हाँ इन्होंने राय दी उनके खिलाफ, लेकिन बराबर हजरत अबू बकर सिद्दीक कायम रहे, हत्ता शरह अल्लाह सदरी व अरफ्तो अन्नहु अलल हक औ कमा काल, बुखारी मुस्लिम की रिवायतों में, कि वो कायम रहे यहां तक कि अल्लाह ने मेरा सीना खोल दिया और मैंने ये जान लिया कि वो हक पर है। उमर फारूक को रुजू करना पड़ा अबू बकर सिद्दीक के मौकिफ की तरफ, साहिब इल्हाम होने के बावजूद। शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया ने इस पूरे वाक्य से और इन तफसीलात से को पेश करके इस्तेदलाल किया जो बहुत प्यारा है और हर शख्स को याद रखना चाहिए। तालिबान उलूम सुना यहां मौजूद है, वो खास तौर से तवज्जो दें कि वो कहते हैं कि जब साहिब इल्हाम, जिनको रसूल ने इल्हाम वाला कहा, जिनकी ताईद कई मकामात पर अल्लाह ने की, उनकी बात और सैयदना अबू बकर सिद्दीक की बात में इख्तलाफ हुआ, तो यहां इस मसले में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात को तरजीह हासिल हुई, खुद उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी इसे कबूल किया। क्यों? इसलिए कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की बात वही के रसूलुल्लाह सल्लम की तालीम के मुआफिक थी। अब वही की बात जब आ जाए तो किसी जबाने रिसालत से साबित शुदा साहेब इल्हाम की बात भी उसके सामने कबूल नहीं की जाएगी, वो खुद भी नहीं कबूल किया, उसने खुद भी उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, तो ऐसी शख्सियत की बात जब हदीस के खिलाफ होने की वजह से, राय होने मुखालिफ राय होने की वजह से छोड़ दी गई, तो अब किसी की राय, किसी का इज्तिहाद, किसी का ख्वाब, कोई कश्फ का दावा करे, कोई कोई और दावा करे, किसी कौम का, बुजुर्गान दीन का और फलां का कौल, क्या ये अल्लाह के और रसूल की बात के मुकाबले कबूल किया जा सकता है? नहीं। यहां इस मजलिस में हमने इतनी आसानी से ये जो नहीं कह दिया, हाँ हमारी उम्मत मिल्लत में जो एक फितना हादा अमरुन कद कुदिर वाला की शक्ल में कि 73 फिरके होंगे, इख्तलाफात होंगे, क्यों हुए ये? इसलिए कि मुसलमान मोहम्मद रसूलुल्लाह
का कलमा पढ़ने के बावजूद मुतअद्दद ग्रोहों ने, तबकात ने, शख्सियात ने अपनी अपनी इक्तदा और इत्तबा का मरकज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबिल किसी और को बना लिया। हमारा सवाल है क्यों? बहुत कम वक्त है, मैं इख्तिसार के साथ इस बात पर पॉइंट पे आपकी तवज्जो मरकूज कर रहा हूं कि जब अल्लाह ताला ने अपने रसूल को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बनाया तो आपकी रिसालत लोग कबूल करें, आपकी हैसियत और मकाम को जानें, इत्तबा का मरकज शरीयत का मसदर आपकी शक्ल में देखें, इसके लिए अल्लाह ने क्या क्या इंतजाम किए। एक बहरे जखार है, हाँ, अथाह समुंदर बहरे बेकरा, कि उसे हम बयान करते जाएं बयान करते जाएं हमारी जिंदगी पूरी नहीं हो पाएगी और इल्म के मुख्तलिफ पहलू इसके बाकी रहेंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे रसूल होने की इतनी दलीलें रब ने फराहम की, उसकी रुबूबियत और का इंतजाम है कि उसने सच्चे रसूल के सच्चे होने की बेशुमार दलीलें हमारे सलफ में, मुझे याद पड़ता है दुक्तूर जैसे लोग ज्यादा बेहतर बताएंगे अगर गलती कर रहा हूं, कि 17 सलफ में ऐसे बड़े बड़े हमारे अइम्मा और उलमा गुजरे हैं, 17 किताबें सिर्फ दलायलुन नुबुवा के नाम से पाई जाती है, जिसमें इमाम बहकी की एक है 4 मोटी मोटी जिल्दों में, इन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुबुवत की दलीलें 4 जिल्दों में, 5 जिल्दों में और ज्यादा में, और ये इस नाम से है, इसके अलावा जो है वो अलग। मैं मुख्तसरन ये कहना चाहता हूं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में कोई भी इंसान किसी भी जहनी मियार का जो सूझबूझ रखता है, अगर आपकी शख्सियत को जानना चाहे, पढ़े आपकी सीरत मुबारका को, तो उसको देर नहीं लगेगी यह जानने में कि आप सच्चे रसूल हैं। यह दावत अगर हम समझें सच्चे ढंग से बसीरत के साथ, तो हमें यह दुनिया तक पहुंचाना चाहिए कि यह रब का बताया का नमूना है दुनिया के लिए, इंसानियत के लिए उसवाए हसना। जो नमूना अल्लाह ने दिया, क्यों नमूना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, क्यों कोई दूसरा आप नमूना नहीं है? दुनिया को हम कैसे मुतमईन करें, हम कैसे मुतमईन हों, आपको देखने के बाद किसी और की तरफ देखना पसंद ही ना हो अगर हम उनको आपको जान जाएं। और दुनिया भी, हाँ, कुछ सालों पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके बनाए गए थे जिनको हम कार्टून कहते हैं, डेनमार्क के एक आदमी ने फिर उसको यूरोप के मुख्तलिफ अखबारात ने फैलाया, मुसलमानों ने एहतजाज किया, उसी डेनमार्क में डेनिश लैंग्वेज में सीरत की किताब जब फराहम की गई इस वाक्य के बाद, तो लोग लपके कि वो कौन सी शख्सियत है जिनके खिलाफ एक कार्टून बना, चंद कार्टून बनाए गए, तो पूरी दुनिया में लोगों ने एहतजाज किया हमको जानना है। और जब डेनिश लैंग्वेज की वो किताबें डेनमार्क के बहुत सारे गैर मुस्लिमों, ईसाइयों और दूसरों ने पढ़ी, तो एक बड़ी तादाद हल्का बगोश इस्लाम हो गई, इस्लाम में दाखिल हो गई। सीरत रसूल में यह तासीर है, क्यों है? मैं एक एक जुमले में जो एक एक किताब का मौजू है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से कुछ बातें अर्ज कर रहा हूं कि अल्लाह ताला ने किस तरह आपकी शख्सियत को इंतहाई साफ शफाफ बेझोल रखा है, जामेउल कमालात बनाया, कि रसूल की हैसियत से जब आपकी बासत के बाद ये साफ ऐलान है कि आप कोई भी शख्स यहूदी नसरानी हिंदू जैन फलां और फलां कोई भी मजहब का हो, नबी सल्लम की रिसालत अगर उस तक पहुंचती है, नाम पहुंचता है, और उसके बाद वह ईमान नहीं लाता, तो मरने के बाद यह तय है कि वो जहन्नम रसीद होगा। यह एक ऐसी चीज है कि इस बात पर उभारती है कि दुनिया के हर शख्स तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा, आपकी हक्कानियत, आपकी नबुवत को पहुंचाया जाए, और आप हर एतबार से रहमतुल आलमीन हैं, आपको मान लेने के बाद तमाम जहानों के लिए रहमत का आपका वजूद और आपकी तालीमात, ये हम लोग बयान करते हैं उसकी तफसील में ना जाते हुए। अल्लाह के नबी सल्लम को रसूल अल्लाह तबारक ताला ने किसी भी जाविये से आप देखें, आपकी शख्सियत बेझोल नजर नहीं आएगी, आपकी शख्सियत ऐसी नजर नहीं आएगी कि जिसमें शक किया जाए कि ये शख्स गलत हैं, झूठे हैं, किसी दावे में गलत हो सकते हैं, नामुमकिन है। हर एतबार से दुनिया में सच और झूठ के नापने के जितने पैमाने और उसूल हो सकते हैं कि जिसकी बुनियाद पर एक आदमी ये जानता है कि ये सच है ये झूठ है, ये अच्छा है ये बुरा है, जितने भी पैमाने हो उनमें से कोई भी पैमाना लाइए और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उसको मुकर्रर करके जांचिए, तो नतीजा ये निकलेगा कि आप सच्चे हैं। आपका जाहिर,
आपका बातिन, आपके अखलाक, आपकी तालीमात, आपके मुजजात, आपकी सायो कोशिश से होने वाले बरामद होने वाले नताएज, आपके बयान करदा अहकाम, आपकी हदीसें, आपकी दुआएं, आपकी जिंदगी के सफे का एक एक की एक एक सतर आपके हक्कानियत की गवाही देती नजर आएगी। इशारा करूं कि देखिए, जाहिरी तौर पर कुछ लोग देखते हैं खानदान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर आप देखें तो अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया की जो नस्लें हैं उनमें सबसे मुअज्जज नस्ल में मुंतखब किया। मुस्लिम और तिर्मिजी की रिवायत में हजरत वासिला की रिवायत है, वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह इस्तफा किनानता मिन वुल्द इस्माइल, अल्लाह ने किनाना को इस्माइल की औलाद और नस्ल में मुंतखब किया। वस्तफा कुरैश मिन किनाना, और कुरैश को किनाना में, ये देखिए नस्ल है, तफसील का मौका नहीं, किनाना में कुरैश को मुंतखब किया। वस्तफा बनी हाशिम मिन कुरैशिन औ कमा काल, कि अल्लाह और कुरैश को जो है, कुरैश से बनू हाशिम को, और वस्तफानी मिन बनी हाशिम, और मुझे बनी हाशिम से मुंतखब किया। तफसील में अगर आप जाएंगे तो नजीबुत तरफैन, दोनों की नस्ल जाके बनी इस्माइल में से, वालदैन, वालदा और वालदी दोनों की तरफ से, चंद सिलसिलों में ये नसब मिल जाता है। तो नसब के एतबार से सबसे आला, जाहिरी शख्सियत में देखिए तो सहाबा इकराम के हजरत जाबिर का बयान, हजरत अली का बयान, उम्मे माबद का बयान रजी अल्लाह अन्हुम, ये सहाबा के बयान हैं। आप देखिए कि सब ने तारीफ की कि इतना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी वजाहत के साथ आप मर्दाना तौर पर हुस्न जमाल का जो पैकर थे वो मिसाल नजर नहीं आती। हसन बिन साबित ने कहा, मशहूर शेर है, वह अहसन अमीन का लम तरक्कत तो आई नहीं, आपसे ज्यादा हसीन जमील इंसान को मेरी आंखों ने देखा ही नहीं। वह अजमल अमीन का लम तलीदन निसा, औरतों ने आपसे ज्यादा जमील और खूबसूरत शख्स को जन्म ही नहीं दिया। खुलिकता मुबर्रम मिन कुल्ले आइबिन, आप तमाम उयूब से, इंसानी उयूब से साफ सुथरा बनाकर पैदा किए गए। कअन्नका कद खुलिकता कमा तशा, ऐसा लगता है कि आप वैसे पैदा हुए जैसे आपने चाहा। तफसील में ना जाते हुए, जिस्मानी तौर से कोई झोल, कोई कमजोरी, कोई नक्स आपकी शख्सियत में नजर नहीं आएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा ख्याल है हजरत अबू जर की रिवायत है या किसी दूसरे सहाबी की, मैं नाम भूल रहा हूं, कि अल्लाह, वो कहते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर, आपकी जिस्म मुबारक पर खत्मे नबूवत का निशान देखा, गोया कि वो कबूतरी का अंडा, का अन्नहा बीदा तो हमाम, कबूतरी का अंडा है। ये वही निशान था हज़रत सलमान फारसी के मुसलमान होने का, लंबा वाकया पढ़िए, साबित रिवायत है, लंबा, जो उन्होंने खुद बयान किया, और उसमें सदका लेते कि नहीं लेते, ये पहले इम्तिहान लिया, फिर और भी एक सवाल देखा, फिर उसके बाद आखिरी आपके बदन की खत्म नबूवत का निशान देखना चाह रहे थे, आपके आगे से पीछे गए तो अल्लाह के रसूल सल्लम ने कपड़ा हटा दिया, और वो देखते ही हजरत सलमान पीछे से आकर लिपट गए, रोने लगे, ईमान ले आए, आलिम शख्सियत थी। तो ये खत्म नबूवत का निशान। अब यहीं से आप देखिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मैंने कहा एक एक किताब और कई कई जिल्दों वाली किताब है, उसको मैं एक एक लाइन में बयान करूं। पिछली किताबों में आपकी पेशिनगोइयां, तौरात में, इंजील में, यहां तक के हिंदू मजहब की जो वैद हैं, इसमें भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत नबूवत के की पेशिनगोइयां, आपकी कुछ सिफात का तज़किरा जो सिर्फ आप ही पर मुंतबिक होता है, मौजूद है। मुख्तलिफ उलमा ने किताबों में, तहरीरों में लिखा है, बयान किया है, और वैदों में कैसे आया उसकी असबाब भी बयान किए हैं, ये उसका, उसके जिक्र का मौका नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पिछली किताबों में तस्किरा, ये एक जुमला जो मैंने कहा, कुरान बार बार क्या मुसद्दिकल लिमा बैना यदैह, तौरात और इंजील की तस्दीक कुरान के लिए, कुरान की तस्दीक तौरात इंजील के लिए, ये छोटी मोटी बात नहीं है। अगर गौर से देखें तो सारी दुनियाए यहूदियत और नसरानियत अगर इस एक नुक्ते पर गौर करे तो उसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और आपकी परनाजिल शुदा शरीयत कुरान को मानना पड़ेगा। जब तौरात इंजील हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और अंबियाए बनी इसराइल को आप मानते हैं, और उन्होंने पेशीन गोई की, सिफात बताई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की, और वो चीज़ें साबित हो रही हैं, और ऐसा भी नहीं कि उनको नहीं समझता था, ये कुरान
حدیث میں پڑھیے, تاریخی واقعات میں پڑھیے, حضرت صفیہ اپنے والد اور چچا کا واقعہ بیان کرتے کہ والد چچا کے سوال پر باپ نے کہا کہ یہ وہی نبی ہیں جو ہماری کتاب میں ہیں, لیکن جب تک میری جان میں جان ہے میں ان کی مخالفت کروں گا. مکالمہ ہے دونوں کا, میں نے اس کی تفصیل بیان نہیں کی, نتیجہ بیان کیا. تو وہ جانتے بھی تھے, قرآن نے کہا کہ یہ آپ کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں, مانتے نہیں ہیں. تو اگر یہ اس پر ایمانداری سے آخرت اور اللہ رب العالمین کی خوشنودی, آخرت کی کامیابی چاہتے ہیں, تو دنیا یہودیت اور نصرانیت, میں بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں, یہودیوں کو نصرانیوں کو ایمان لانا پڑے گا, تب وہ حضرت عیسیٰ کو ماننے والے, تورات انجیل کو ماننے والے کہلائیں گے. اللہ کے رسول کو نہیں مان رہے ہیں, اس کا مطلب حضرت عیسیٰ کو بھی نہیں مان رہے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی نہیں مان رہے ہیں, تورات انجیل کو بھی نہیں مان رہے ہیں. یہ ایک میں نے کہا یہ کتاب. پھر آپ کی پیشین گوئیاں, پیشین گوئیوں میں بہت سی قسمیں, آپ کی کل کی باتیں کہ بدر میں کہا کل یہ مارا جائے گا, فلاں مارا جائے گا, ڈھیما مارا جائے گا, ہاں آپ کی وفات سال کے کچھ چند سالوں بعد کی وفات کے بعد کی, میرا یہ بیٹا دو مسلمانوں کے دو عظیم گروہوں میں صلح کرائے گا, حضرت حسن. یہ میں مثال دیا ہوں اشارہ, ایسی بیسیوں مثالیں کتاب کی شکل میں مل جائے گی. پھر بات کی آج کے دور کی علامتیں, ہاں پھر قیامت تک ہونے والی, سورج مغرب سے نکلے گا قیامت واقع ہوگی, اس کے بعد کے معاملات, اور جیسے جیسے یہ پیشین گوئیاں ثابت ہوتی جا رہی ہیں آپ کے سچے ہونے کی دلیلیں بڑھتی جا رہی ہیں. ماضی کی خبریں, ایک نبی امی ماضی کی ایسی ایسی باتیں بتائے کہ پادری توریت اور انجیل کے جاننے والے غلط بات بیان کر رہے ہیں اور اس کی تصحیح کرے. ایسا شخص جو کسی مدرسے میں نہیں گیا, کالج میں نہیں پڑھا, نبی امی, یہ معجزہ ہے آپ کا, آپ کی سچائی کی یہ دلیلیں. سائنسی اعتبار سے آپ کی تعلیمات کو پرکھا جا رہا ہے, ہر روز نئی تحقیق نئی چیز کو ثابت کر رہی ہے کہ 1400 سال پہلے آپ نے جو بیان کیا تھا وہ اب صحیح ثابت ہو رہا ہے. ماں کے پیٹ میں بچے کے مراحل جب سائنس نے چلنا شروع کیا تو کچھ چیزیں پیش کی اور حدیثوں پر قرآن کی آیت پر اعتراض کیا گیا, پھر آگے چلے تو کہا ہاں ہاں تھوڑا اور آگے بڑھے, پھر آگے اب قبول کرتے ہیں کہ قرآن حدیث میں جو بات کہی گئی ہے وہ بالکل پرفیکٹ. اس بات کو جان کر بہت سارے یورپ امریکہ کے ماہرین علم جنین ایمان لانے پر مجبور ہوئے, یہ کیسے ممکن ہے کہ 100 سال پہلے 200 سال پہلے جس حقیقت کو پڑھا لکھا انسان نہیں جان سکتا تھا, تحقیق کے وہ ذرائع ہی نہیں تھے کہ انسانی جسم کے اندر اور اس کی نشو نما کے مراحل کو جان سکے, 1400 سال پہلے عرب کے صحرا میں پیدا ہونے والا ایک شخص جو ہے اتنے زبردست معقول انداز میں اس کی تفصیل بیان کرے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ انسان بیان کرے. اس ایک مثال پر آپ غور کرتے جائیے, ایسی تعلیمات کی پوری ایک لمبی فہرست ہے اور ہر روز نئی تحقیق آپ کے لیے نئی دلیل پیش کر رہی ہے, فراہم کر رہی ہے. سائنسی حقائق, جغرافیائی باتیں, آسمان کی وہ باتیں پہلے انسان نہیں گیا تھا, قرآن نے کہا کہ آدمی اگر اوپر جائے گا تو دم گھٹے گا, کانما یسعد فی السماء, جس کو گمراہ کرنا چاہتا ہے رب العالمین تو اس کے سینے کو تنگ کر دیتا ہے, گویا کہ وہ آسمان میں چڑھ رہا ہے. یہ اس وقت نہیں معلوم تھا کہ اوزون کے غلاف کے باہر جو ہے آکسیجن کم ہوتی ہے, اور اگر جانا ہے چاند پہ تو آکسیجن کی ڈبا اور ذخیرہ لے کے جانا ہوگا. ہاں جغرافیائی چیزیں اور آپ کے معجزات, معجزات بہت سارے ہیں, کتابیں لکھی گئی ہیں, ان میں زندہ معجزہ قرآن ہے. ہاں قرآن یہ کئی اعتبار سے ہے, اس پر بحث کریں تو لمبی گفتگو ہوگی, کہ چیلنج کیا ان لوگوں کے سامنے جو کہ زبان دانی کا دعویٰ کرتے تھے کہ ہمارے ہماری طرح زباندار زبان آور کوئی ہے ہی نہیں, ہم فصیح و بلیغ ہیں باقی لوگ عجمی ہیں گونگے ہیں. ہاں ان کے درمیان بار بار چیلنج کیا, اس جیسی ایک سورہ لے آؤ, اس جیسی 10 آیتیں لے آؤ, اس جیسی چند آیتیں لے آؤ, آخر میں کہا گیا فلیاتو بے حدیث مثلی, ایک حدیث لے آؤ اس جیسی. سورہ یونس میں 10 آیتیں غالباً کہا, اور سورہ بنی اسرائیل میں کہا کہ سارے انسان اور جن مل کر بھی اس جیسی, مل جل کر بھی اس جیسی کلام نہیں بنا سکتے. پیشین گوئی بھی کی, چیلنج بھی کیا, کفار نے سب کچھ کیا, آپ کے خلاف مخالفت کیا, چیلنج کیا, اپنے مذہب کے رد کی سلسلے میں جو ہے غصے کا اظہار کیا, سب کیا, بائیکاٹ کیا, قتل کی کوشش کی, جنگ کی, سب کیا, اس چیلنج کا جواب نہیں دیا. یہ ان کا اعتراف تھا کہ ہم ایسا کلام نہیں بنا سکتے, چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. پھر قرآن کی فصاحت و بلاغت, اس میں جو موجود علوم ہیں, حقوق ہیں, تعلیمات ہیں, ہاں ایک لفظ اور ایک حرف کا 6000 آیتوں میں بیکار نہ ہونا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے, کہیں کوئی آپ کو ادب اور معیار سے گری ہوئی بات, ایک بات جو غلط ہو حکمت و مصلحت اور علم و معرفت سے خالی ہو, ایسی ایک بات نہیں نظر آتی. اس کی جو لذت ہے کسی کلام میں نہیں, اس میں جو شیرینی ہے, کھچاؤ ہے, تاثیر ہے,
इसमें याद करने का, अल्लाह का कलाम है, सबकी समझ में आने वाला है, और सुनने वाले पे जो इसके असरात होते हैं बार बार, गैर मुस्लिम दुनिया ने भी तजुर्बा किया कि इसका जो असर होता है किसी का नहीं होता। हाँ, कुरान का जिंदा मौजूदा कयामत तक मौजूद है, इसके मौजूदात के मौजूदा होने के बहुत से पहलू हैं जो मैंने थोड़े से दो चार का इशारा किया। इसी तरीके से अपने और गैरों की गवाहियां, हाँ, वरका बिन नौफल तक जब आपकी बात पहुंची तस्दीक की, हाँ, नजाशी बादशाह के पास सामने आया तो कहा कि ये जो कलाम पेश कर रहे हो और मूसा पर नाजिल होने वाला कलाम, दोनों एक ही मसदर से निकला हुआ है। ये सही बुखारी की रिवायतों की तरफ मैं इशारे कर रहा हूं। हाँ, और उसके बाद जो है हिरक्ल के दरबार में अबू सुफियान और उनके साथी जो उस वक्त काफिर थे, उनसे बादशाह हिरक्ल ने कबोबेश 13 सवालात किए सच और झूठ नापने के, आपका खत आने के बाद, और सारे सवालात और जवाबात करने के बाद तबसेरा किया कि मैंने तुमसे ये पूछा, तुमने उसका ये जवाब दिया, तो तुमने जो जवाब दिया सच्चा इंसान सच्चा नबी ऐसा ही होता है। हिरक्ल बादशाह साहिब इल्म था, यहूदियत ईसाइयत का आलिम था, हाँ, वो जो लोग जवाब दे रहे हैं वो उस वक्त मुखालिफ थे, उनकी गवाहियां अबू सुफियान उनके रफका और फिर बाद में अबू जहल के बयानात, दूसरों के बयानात, देखिए पूरी इंसानी तारीख में किसी मोतबर शख्स ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम पर झूठा होने का इल्जाम नहीं लगाया, आपका समाज और मुआशरा पूरा का पूरा आपको सादिक व अमीन कहता था। कितनी बड़ी दलील है कि पूरा समाज जिसको कबूल कर रहा है दुनियावी उमूर में, दीन के बारे में अल्लाह के बारे में कोई बात कहे और उसके बारे में वो कहे कि नहीं नहीं मानेंगे। आप दुनिया में किसी इंसान की बात को मानने ना मानने का क्या मेयार रखते हैं? उस मेयार पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम मक्का के उस जाहिली माशरे में भी सबसे आला मकाम पर नजर आते हैं, तो आपके इनकार की कोई अखलाकी उसूली बुनियाद थी ही नहीं, और ये बात वो भी समझते थे। तो बहरहाल सच, अपनों और गैरों की गवाहियां, वक्त होता तो मैं कुछ और तफसील पेश करता। मोहम्मद खलील यासीन, शेख खलील यासीन का नाम बयान करते हैं, मैंने देखा किताब मोहम्मद इन द उलमाइल गर्ब, अब्दुल हलीम अवैस अरब के आलिम हैं, उन्होंने उनका जिक्र करके नकल किया उनसे, और किताब भी मैंने देखी। वो कहते हैं कि उन्होंने 250 से ज़्यादा ऐसे यहूद व नसारा उलमा का तस्करा किया है जिन्होंने किताबें बहुत सी लिखी, लेकिन उनको दुनिया में शोहरत हासिल हुई उस वक्त जब उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर किताब लिखी। 250 से ज़्यादा गैरों को उलमा, और आम तौर से लोगों ने आपकी तारीफ की, आपके बारे में यहाँ तक कहा कि दुनिया को अगर अमन शांति और कामयाबी वाला उसूल ज़ाब्ता और निज़ाम हासिल करना है तो उसे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की शख्सियत और तालीमात में नजर आएगा। आपके अखलाक, आपकी तालीमात ही दुनिया में अमन चैन सुकून कायम कर सकती है। काश, हाँ, शिद्दत पसंदी का इल्ज़ाम लगाने वाली ये दुनिया जो इस्लाम को इस तरीके से बदनाम कर रही है झूठी बुनियादों पर, हाँ, वो ईमानदारी से अगर मुताला करे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम का, तो आज के ज़माने में शिद्दत दहशत और फसाद का खात्मा आप ही की तालीमात से होगा। और ये बात हकीकत में उनका थिंक टैंक जानता है, इसीलिए खौफजदा भी है। चुनांचे ये अपनों और गैरों की गवाहियां हैं। आपके अहकामात, मर्दों का हक, औरतों का हक, बूढ़ों का हक, बाप माँ बाप वालिदैन पेरेंट्स का हक, बच्चों का हक, रिश्तेदारों के हकूक, पड़ोसियों के हकूक, फना के हकूक की पूरी तफसील इस्लाम की, कुरान और हदीस की रखिए, दूसरे मजहब की रखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम सबसे आला नजर आएगी। ये एक किताब कि आपकी तालीमात इंतहाई मौजू, लोग एतराज़ करते हैं आजकल कुछ मौजू को पकड़ा गया है घुमा फिरा के उसको निशाना बनाया जाता है, इस्लामी आयली निज़ाम पर्सनल लॉ के तहत, हाँ, औरतों के ताल्लुक से, खवातीन के ताल्लुक से, तादद इज़दिवाज, निकाह व तलाक, हालांकि इन सारे उमूर में आप गौर करेंगे तो नजर आएगा कि इस्लाम ने औरतों को जो मकाम, जो इज्जत, जो हुकूक अता किए, दुनिया का कोई मजहब नहीं देता। सबसे ज्यादा इज्जत इस्लाम देता है, ये कोई मैं हवाई बात नहीं कह रहा हूं, अला वजहिल बसीरा दलाइल की बुनियाद पर साबित शुदा बात है जिसे दुनिया के सामने अहले इस्लाम पेश करते रहे हैं और पेश करते रहेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में हर हकदार को उसका हक दिया गया है। विरासत का जैसा उसूल यहां मिलेगा कोई एतराज करे दुनिया, लेकिन इतना माकूल, इतना मुनसिफाना तकसीम आपको कायनात दुनिया में किसी और जगह मिलेगी ही नहीं। उसके असबाब और हिकमतों पर गौर किया जाए हर मामले में, तौहीद से लेके अखलाक व आदाब तक हर चीज आपको कामिल नजर आएगी। इसी तरह नबी करीम सल्लम के अखलाक को देखिए। एक दो नुकता बयान करके समेट दूं बात को। आपके अखलाक, आप हयादारी देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा हयादार शख्स कोई पैदा ही नहीं हुआ, बहादुरी में आप जैसा कोई बहादुर पैदा नहीं हुआ,
हाँ सखावत में बेमिसाल, हाँ कुव्वत व ताकत मिल जाने के बाद माफ़ कर देना, हाँ वैसा कोई इंसान नहीं मिलेगा। ये मौलाना आज़ाद और मौलाना महर का मिला जुला एक इक्तिबास है, मुझे बहुत पसंद है और बहुत ज़बरदस्त है कि अल्लाह के रसूल सल्लम के अखलाक की जामियत बताते हुए कहते हैं कि मज़लूमी में सब्र, सब्र में मक्का की ज़िंदगी में देखिए जब मज़लूम थे तो सब्र, अल्लाह अभी आप सुन रहे थे वस्बिर अला मा यकुलून, ये सब्र बहुत बड़ा हथियार है, इबादत है। तो मज़लूमी में सब्र और मुकाबले में अज़्म, हाँ मामले में रास्तबाजी, मामलात हो तो सच्चाई, किसी को धोखा नहीं देना, झूठ नहीं बोलना, मामले में रास्तबाजी और ताकत व इख्तियार मिल जाने के बाद दरगुजर करना। ताकत व इख्तियार में दरगुजर, इख्तियार मिला माफ कर दिया अपने मुकाबिल को जिसने सताया परेशान किया, माफ करना। हाँ ये कहते हैं मौलाना आजाद के तारीख इंसानियत के वो नवादिर हैं जो किसी एक जिंदगी के अंदर कभी जमा नहीं हुए, जिस तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकात के अंदर जमा हुए। और पूरा ये जो चीज़ें बहुत ही जामियत से आपकी शख्सियत और ज़िंदगी में मिलती है, ये कुछ दिनों में ये था कुछ दिनों में नहीं था ऐसा नहीं है। जब परेशान थे तो झोपड़े में रहते थे, जब मदीना के अंदर कुव्वत मिल गई तो महल बना लिया, रिफाहियत और खुशहाली ऐश आराम में रहने लगे, नहीं। कह रहे हैं कि पूरा अहद मुबारक नबूवत इन नवादिर की दरख्शानियों से जगमगा रहा है, गोया सीरत तैयबा का निचोड़ यही है जो हकीकत में इंसानियत आलिया और उज़्मा का सिदरतुल मुंतहा है। बहुत ज़बरदस्त बात, इस पर गौर कीजिएगा, मुताला कीजिएगा। इबादत में आप बेमिसाल, बहादुरी में आपके जैसा कोई नज़र नहीं आएगा। आप देखिए कि मुख्तलिफ हैसियतें समाज की जो है, बाप की हैसियत से, शौहर की हैसियत से आपके जैसा कामिल इंसान नज़र नहीं आएगा, दोस्त की हैसियत से, सिपे सालार की हैसियत से, ताजिर की हैसियत से, जिस हैसियत में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को देखें आप कामिल नज़र आएंगे। एक यूरोप के बहुत बड़े मुसन्निफ ने लिखा, गालबन वाल्टर ने, उसने कहा कि दुनिया में कोई इंसान हर जहत से आपको कामिल नहीं मिलेगा। एक आदमी अच्छा टीचर है तो अच्छा बाप नहीं है, अच्छा ताजिर है तो अच्छा शौहर नहीं है, अच्छा शौहर है तो अच्छा फला नहीं है, ये सूच सलाहियत है तो उस सलाहियत में कमजोरी है। उसी ने लिखा आगे, सिवाय मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम के, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत इससे मुस्तस्ना है कि आपकी शख्सियत को आप जिस नाहिये से भी देखें आपको मुकम्मल नजर आएगी। इसके बहुत सारे पहलू बाकी हैं। आखिर एक बात, हाँ जो इन बातों को जो हमारे सवालात थे उसकी तरफ इशारा करती है कि पूरी इंसानी तारीख में एक और इम्तियाज आपका नजर आएगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि आपकी शख्सियत अकेली है जिसकी जिंदगी की एक एक चीज तारीख की पूरी रोशनी में आपको नजर आएगी। क्या सही है क्या गलत, इसके जानने का मियार हदीसों की शक्ल में सही ज़ईफ़ मकबूल मरदूद के उसूलों के मजबूत उसूलों की बुनियाद पर कायम है। और हम और आप ये कह सकते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फला मामला फला सन में इस तरह से हुआ था, ये चीज़ गलत है ये चीज़ सही है ये साबित शुदा है। 5 लाख रावियान हदीस के हालात अल्लाह के रसूल सल्लम की हयात तैयबा के बारे में इकट्ठा है हम उम्मत के पास, ये किसी कौम के पास नहीं है। फिर कुरान का ना क्या है, खुलुकहु अल कुरान, एक तरीके से सीरत ही है। कुरान में देखिए, इन्ना आतैना कल कौसर, अलम नशरह लका सदरक, लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफ। अगर कोई शख्स कुरान की इन आयतों और दूसरी चीज़ों को जो हाँ आपको हिदायत दी गई जो अभी शेख भी बयान कर रहे थे इनकी रोशनी में लिखे तो कुरान से अल्लाह के रसूल सल्लम की सीरत का बेहतरीन मवाद फराहम हो जाएगा। और है ही कुरान, तो कुरान भी सीरत की किताब है, हदीसें अल्लाह के रसूल के अकवाल अफ़ाल और तकरीरात हैं ये भी सीरत की किताब है, तारीख उसके बगैर पूरी नहीं हो सकती। फुखा अल्लाह के रसूल की हदीसों और तालीमात के सामने सामने रखे बगैर मसाइल को निकाल नहीं सकते, ये सब सीरत के जो है तलबा हैं और खोशाची हैं, उसी के बगैर काम ही नहीं चल सकता। और दुनिया में सबसे ज्यादा किसी मौजू पर अगर किताबें लिखी गई हैं तो सीरत पर। और उसी तनाजुर में मैं पेश कर रहा हूं कि ईसाई पादरियों को, गैर मुस्लिमों को भी एतराफ है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी भी आप नहीं जान सकते, 50 दिन से ज्यादा मोतबर जिंदगी के हालात दुनिया के सामने नहीं है, जबकि ईसाई सबसे ज्यादा होने का दावा कर रहे हैं। और जो बात मैं कह रहा हूं यह इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका के 300 पादरियों का एतराफ है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ज़रूर क़द्र पैगंबर हैं लेकिन जिंदगी के तमाम गोशे उनके वाजे नहीं हैं, और आज की जिंदगी के तमाम गोशों पर वो जो है रोशनी नहीं मिलती उनके उनकी जिंदगी में, वो मोतबर एतबार से आप दुनिया के पास मौजूद ही नहीं है। तनहा शख्सियत है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की, विलादत से लेकर वफात तक आपकी जिंदगी पूरी तारीख की रोशनी में है। क्यों है? अल्लाह ने कहा कि रुबूबियत के तौर पर
میں یہ انتظام کر رہا ہوں محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں, اس کو مانے بغیر کوئی نجات نہیں پا سکتا, کامیابی نہیں حاصل کر سکتا, زندگی صحیح جی ہی نہیں سکتا. تو کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. اور جب اللہ کے رسول ہیں تو آپ کسی بھی حیثیت سے دیکھیں آپ کو نظر آئے گا کہ واقعی یہ سچے رسول ہیں, یہاں دھوکے کی گنجائش ہے ہی نہیں. اب اس بات کو سامنے رکھ کے موازنہ کیجئے کہ دنیا میں دوسری شخصیات کو آپ کے سامنے کھڑا کر کے لوگ پیشوا, رہنما, مقتدا جو بنا رہے ہیں, تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حیثیت جو قرآن نے دی کہ آپ کو آپ جو دے وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, جو رسول دے لے لو, جس سے منع کر دے رک جائے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, تمہارے لیے اللہ کے رسول کی شخصیت میں بہترین نمونہ ہے. عقیدہ آپ سے لینا ہے, عبادت کا طریقہ اور عبادت کے سارے احکام رسول سے لیں گے, ہاں معاملات کیسے کیے جائیں, حلال حرام کس بنیاد پہ کہا جائے رسول سے لیں گے, قرآن آپ سے لیں گے, سارا دین, اخلاقیات کے معاملات, ساری چیزیں قیامت تک کے آنے والے مسائل میں آپ سے روشنی لیں گے. یہ صرف اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا, کسی امام کے بارے میں یہ اہتمام نہیں ہے, کسی اور شخصیت کے بارے میں اللہ رب العالمین نے یہ انتظام نہیں کیا, لہٰذا وہاں گنجائش ہے بھٹکنے کی. لہٰذا کوئی اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کسی کو کھڑا کر رہا ہے تو اسے اس سوال کا جواب دینا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ہم اتنی بنیادوں پر, دلیلوں پر مان رہے ہیں, انہیں کیوں مانیں؟ ہم اچھا انسان کسی کو مان سکتے ہیں؟ ہاں میں اکثر کہتا ہوں امام شافعی اور لیث بن سعد کے قول کی روشنی میں کہ کوئی ہوا میں اڑے, پانی پہ چلے, آگ میں کھیلے کودے, کرامت کرامت کھیلے, عشاء کے وضو سے فجر اور فجر کے وضو سے عشاء پڑے, کتنی بھی کچھ کرامت ہو جائے, لیکن ایک بنیادی, اور یہ سوال ہندوستان پاکستان کے موجودہ عقیدے اور منہج کے سلسلے میں بہت اہمیت کا حامل ہے میرے نزدیک, جہاں مختلف قسم کی گمراہیاں چھائی ہوئی ہیں لوگوں پر اور آسانی سے لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں, کسی کے بھی پیچھے چلے جاتے ہیں. اب تو یہ صورتحال ہے کہ اگر 1.5-2 لاکھ کسی کو لائک کرنے والے نیٹ پر ہوں گے تو ہمارا نوجوان سمجھتا ہے کہ بہت پہنچا ہوا ہے, علماء کو گالی دے رہا ہے یہ بھی دینے لگتا ہے, صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے یہ بھی کہنے لگتا ہے, یہ کتنی بڑی نادانی اور جہالت ہے. ہاں میرے بھائیوں بہنوں, جن تک آواز پہنچے, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ وسلم کی شخصیت کو سامنے رکھیے. ہاں پڑھنے کے بعد کہیں گے ایسا کہاں سے لاؤں کہ تجھ سا کہوں جسے, جس کو اللہ نے نمونہ بنایا, جس کو اللہ نے کہا کہ اگر تم میری مجھ سے محبت کرتے ہو تو ان کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو. ہاں میری اتباع اللہ کے رسول سے, اللہ سے محبت کا معیار آپ کی اتباع ہے, رسول سے محبت آپ کی اتباع ہے. یہ ساری تفصیلات اور کچھ اشارے میں نے کیے اس تناظر میں کہ ہم جس مہینے میں گزر رہے ہیں, مشہور روایات کی بنیاد پر اسی مہینے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بھی ہوئی, وفات بھی ہوئی, اور آپ کی ولادت و وفات کے حوالے سے اس امت نے کیا کچھ کیا اور کیا کچھ کرتے ہیں, جشن اور اس کو عید بنا دیا, یہ کہنا خود آپ کی دوستی اور آپ کی محبت کی مخالفت کا کھلا اعلان ہے. ہر خطبے میں آپ کہتے تھے ہر نئی چیز دین میں جو اختیار کی جائے بدعت ہے, ہر بدعت گمراہی ہے. ہاں موقع نہیں ہے سب بولنے کا. آپ کے حیات طیبہ میں ولادت کے دن کتنی مرتبہ آئے آپ کے, آپ کے بعد ہاں خلفائے راشدین کے دور میں کتنی مرتبہ آئے, کیا ان کو محبت نہیں تھی اللہ اور رسول سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے؟ ان میں کتنے لوگوں نے عید میلاد منایا. ہاں تو ہمیں یہ میسج اور پیغام دینا ہے کہ یہ مہینہ جو آیا ہے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا تذکرہ, آپ کی ولادت و وفات کے دن کو جشن کے طور پر منانا, یہ کافی نہیں ہے اور صحیح بھی نہیں ہے. اس میں پھر اور بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بعض شرک اور بدعت تک جاتی ہیں. میں نے جو تفصیلات بیان کی کہ ہمیں اور آپ کو نجات پانے کے لیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی ہے, آپ کی اتباع کرنی ہے, آپ کے نقش قدم پر چلنا ہے, ہماری روحانی ضروریات کے لیے رب نے یہ انتظام کیا ہے, تو آپ کی سیرت کا مطالعہ اور پڑھنا ہمارے سال بھر کی, دن دن کی, رات رات کی ضرورت ہے. گھروں میں سیرت کی کتابیں لائیے, مردوں کے ساتھ عورتوں کو پڑھائیے, علماء کرام سے رجوع کر کے اس سلسلے میں استفادہ کیجئے. سیرت آپ کو ایسا سمندر نظر آئے گا کہ جب جب آپ غوطہ لگائیں گے نیا موتی نظر آئے گا, آپ کو تسلی ملے گی, سکون ملے گا. ایک واقعہ یاد آ رہا, بڑا پیارا, مہر صاحب نے مولانا آزاد کے حوالے سے نقل کیا کہ علامہ ابن تیمیہ ایک دن مسجد میں درس دے رہے تھے, درس کے بعد سب لوگ چلے گئے, ہاں ایک شخص بیٹھے تھے, شیخ الاسلام سمجھ گئے کہ ان کو مجھ سے کچھ پرسنل کام ہے, ہاں ان کو بلایا اور پوچھا کہ آپ کو کچھ ضرورت ہے؟ کہا ہاں مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے. کہا کیا بات ہے بولیے. تو کہا وہ فلاں فلاں سنا بہی, آپ نے نام سنا ہے؟ کہا ہاں فلسفہ منطق کے بڑے جانکار ہیں. کہا ہاں میں وہی ہوں جو فلسفے کا بہت بڑا عالم کہلاتا ہے.
लोग इसको बहुत बड़ा आलिम समझते हैं। तो कहा आपको मुझसे क्या काम है? कहा आपसे काम ये लेने आया हूं कि मैं बहुत सारी गुत्थियां सुलझाता हूं, फलसफा और मंतिक की बड़ी बारीक बारीक बातें उसूल जाब्ते पर वो गुफ्तगू कर सकता हूं, लेकिन कई दिनों से, काफी दिनों से मेरी यह हालत है कि मुझे नींद नहीं आती, करवटे बदलता हूं, एक किस्म की उलझन होती है, बेकैफियत बेकैफी होती है, इज़्तिराब की हालत होती है, मुझे सुकून मिलता ही नहीं और ज़हन और दिमाग भटकता रहता है, और कभी कभी कुफ्रों की और इनकार की कुछ बातें ज़हन और दिमाग में आती। इस तरह की बातें उन्होंने बयान की, मैं अपने अल्फाज में बयान करूं, लफ्ज़ लफ्ज़ याद नहीं। तो उन्होंने ये शिकायत पेश की, शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया ने उनको गौर से देखा, कुछ देर तवक्कुफ इख्तियार किया और उसके बाद कहा कि आप सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुताला कीजिए, आपको चैन सुकून मिलेगा। मैं आप सबसे यही गुजारिश कर रहा हूं कि सीरत रसूल पढ़िए, आपके हुकूक को जानिए और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ के साथ ये कोशिश कीजिए कि सहाबाए कराम ने जिस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लम से मोहब्बत और इत्तेबा की, हमको भी वैसे ही करनी है, उससे ज़्यादा नहीं। शियों ने, फलाने फलाने आपको जो के सिलसिले में गुलू किया, ईद ईद मिलाद और ये चीज़ें ईजाद कर दी, सहाबा ने वो नहीं किया था, तो वो मोहब्बत है ही नहीं। मोहब्बत वही है जो सहाबा कराम की मोहब्बत के तरीके में हमको नज़र आता है, और अगर उसकी खिलाफ कोई कर रहा है तो चाहे वो कितना भी अल्लाह के रसूल सल्लम की मुतबे और महबूब होने का मुहिब होने का दावा करे, वो रसूलुल्लाह सल्लम का दुश्मन है। लिहाजा हमें चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हुए खैर और इखलास के साथ, खैर की तौफीक और इखलास के साथ सीरत का मुताला करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको खैर की तौफीक अदा फरमाए, उसका बेपनाह शुक्र है कि हमको इस मजलिस में दीन की बुनियाद पर इकट्ठा किया। हमारे और आपका दर के दरमियान यही रिश्ता दीन का है, वरना हम आपको नहीं जानते थे, आप हमको नहीं। ये दीन सबसे बड़ी नेमत है और इसी दीन के सिलसिले में आपने शेख की और दूसरी गुजारिशात को समाअत फरमाया। इस दीन की हम कद्र करें, हम अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं और दुआ करते हैं कि इसकी कमा कहो इखलास के साथ जो है कद्रदानी करने की हमें तौफीक अदा फरमाएं। अल्लाह के बाद इस मस्जिद के जिम्मेदारान, इस प्रोग्राम के एहतमाम करने वालों का भी शुक्रिया अदा करते हैं और दुआ करते हैं जो शेख ने की थी कि अल्लाह ताला ने जिस तरह हमें यहाँ इकट्ठा किया है, जन्नतुल फिरदौस में भी इकट्ठा करे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद।